वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो अभी हम आ चुका हूँ मन्नत हाउस शाहरुख खान के घर, जो कि अभी कंस्ट्रक्शन का काम इसमें चालू है। अभी शाहरुख खान सर शिफ्ट हुए हैं पाली हिल में, जो कि बांद्रा में ही पड़ता है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कंस्ट्रक्शन का काम चालू है और यहाँ पे उनके फैन उनके फोटो खिंचाने के लिए आते हैं। ऐसे पे नहीं रहते हैं, पाली हिल में रहते हैं। अभी यहाँ पे कंस्ट्रक्शन का काम चालू है। तो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें।